नमस्कार दोस्तों, आपका एक बार फिर से स्वागत है हमारे इस YouTube चैनल पे। दोस्तों, आज का वीडियो थोड़ा लीक से हटके होने वाला है। ना ये टेक्नोलॉजी से जुड़ा हुआ है, ना ये डिश से जुड़ा हुआ है। ये हम सबसे जुड़ा हुआ वीडियो है। दोस्तों, मौसम विभाग ने एक एडवाइजरी, एक अलर्ट जारी कर रखा है अपने देश के 13 राज्य और दिल्ली NCR के लिए कि इनमें अगले 72 घंटों में तेज आंधी और तूफान आ सकता है। तो दिल्ली NCR में तो जैसे हमें पता ही है, नोएडा, ग्रेटर नोएडा, फरीदाबाद और गुड़गांव शामिल है। और इसी कड़ी में अगर राज्यों की बात करें तो उत्तर प्रदेश, पंजाब, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, हरियाणा, आसाम, मेघालय, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, ये राज्य हैं, 13 राज्य हैं। इसी को देखते हुए हरियाणा सरकार ने तो 2 दिन के लिए स्कूल बंद भी कर दिए हैं। 2 दिन सभी स्कूलों की छुट्टियां हैं। तो इसमें हमें क्या सावधानी बरतनी है? हमें ये देखना है कि खुले में बाहर कोई छत पे कोई हल्की कोई लोहे की चीज या उड़ने वाला सामान ना पड़ा हो। जैसे चद्दर होती है लोहे की, किसी को चद्दर ना हो, अगर है तो वो वहां से हटा ले या फिर उसको ऐसे कर ले कि वो उड़ ना पाए। एक ये, और दूसरा और भी कोई अगर सामान ऐसा है जो उड़ सकता है तो उसको भी वहां से हटा लें। खिड़की दरवाजे अपने चेक कर लें, ऊपर वाले कमरों के, या खिड़कियां ज्यादा खुली ना हो वो बंद कर दें। और इसी के साथ साथ जो छत पे पानी की टंकी होती है उनको जरूर एक बार चेक कर लेंगे उनमें पानी है या नहीं है। अगर पानी नहीं है तो उनमें पानी जरूर भर ले, नहीं तो उनके उड़ने के भी चांसेस हैं, वो भी उड़ सकती हैं। तो मेन यही है कि अपना ध्यान रखें, सेफ रहें। और दूसरी, जैसे डिश से जुड़ा हुआ चैनल तो है ही अपना, तो डिश एंटीने, छतरी वगैरह जो डिश है, किसी की अगर खुली रखी है, लगी हुई है तो वो तो शायद ना हिले, कहीं नहीं जाएगी। पर अगर किसी खुली रखी है तो उसको उठा के नीचे ले आए, छत पे ना छोड़े, वो भी उड़ के कहीं जा सकती है और किसी को चोट लग सकती है। तो ठीक है दोस्तों, थोड़ा लीक से हटके वीडियो था। अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक करना और शेयर भी कर देना। चैनल तो दोस्तों सब्सक्राइब कर ही लो, क्योंकि काफी दिनों से मैं इस पे वीडियो अपलोड नहीं कर रहा था। अब रेगुलर वीडियो आएंगे इस पे टेक से जुड़े हुए। तो ठीक है दोस्तों, आज अभी इस वीडियो के लिए इतना ही। आगे फिर मिलते हैं किसी वीडियो में। धन्यवाद।